ਕੇ ਚਲਾ ਦੇਣਾ ਮੈਂ ਬਹਿਣਾ ਨਹੀਂ ਸਾਨੂੰ ਸਟਾਰਟ ਕਰ ਸਟਾਰਟ ਉਹ ਹੋ ਗਿਆ ਸਟਾਰਟ ਜਿਹੜਾ ਲੋਗੋ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਲਾ ਉਹ ਲਾ ਰਿਹਾ ਨਾ ਮੈਂ ਹੀ ਲੋਣੇ ਆ ਜੀ ਲਾ ਰਿਹਾ ਲਾ ਰਿਹਾ ਲਾ ਰਿਹਾ ਸਭ ਉਹ ਛੋਟੂ ਆ ਕੇ ਮੋਹਰ ਲਗਵਾਈ ਦਾ ਤੁਸੀਂ ਬਾਈ ਤੁਸੀਂ ਇੱਧਰ ਆਓ ਮੈਂ ਇੱਧਰ ਹੀ ਆਉਂਦਾ ਬੈਠ ਕੇ ਕਰ ਲਿਆ ਹੁਣ ਬਸ ਠੀਕ ਹੈ ਬਸ ਠੀਕ ਓਕੇ ਓਕੇ ਨਹੀਂ ਬਸ ਠੀਕ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਇੱਧਰ ਆਪ ਇੱਧਰ ਬਹਿ ਜਾਓ ਸੈਂਟਰ ਤੇ ਤੂੰ ਮਹਾਂ ਦੇ ਬੈਠ ਕੁਰਸੀ ਤੇ ਬਹਿ ਲੈ ਚੱਲ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਤਮਾਮ ਦੋਸਤ ਆਪਕੋ ਅਗੇਨ ਵੈਲਕਮ ਲਾਈਵ ਔਨ ਐਫਸੀਬੀ ਸਪੋਰਟਸ ਐਂਡ ਕੇਸੀਟੀ ਟੈਲੀਵਿਜ਼ਨ ਯੂਟਿਊਬ ਚੈਨਲ ਪੇ ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ ਬੜਾ ਮੁਕਾਬਲਾ ਫੈਦਾਨ ਲੈਫਟੀ ਅਗਲਾ ਬਾਲ ਕਰਨਗੇ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਗੇਮ ਬੱਲੇ ਕਾ ਅੰਦਰੂਨੀ ਕਿਨਾਰਾ ਲਗਾਇਆ ਔਰ ਬਾਲ ਹੁਆ ਡਾਟ ਵੈਰੀ ਵੈਲ ਬੋਲਿੰਗ ਬਾਈ ਫੈਜ਼ਾਲ ਇੱਕ ਬਾਲ ਜੋ ਲੈਗ ਬਾਈ ਕੀ ਸੂਰਤ ਮੇ ਆਇਆ ਹੈ ਬੋਲੇ ਜੋ ਹੈ ਵੋ ਫਿਲਹਾਲ ਕੇ ਲੀਏ ਤੀਨ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਔਰ ਕਮਾਲ ਕੀਆ ਯਹਾਂ ਪੇ ਬੋਲਿੰਗ ਕਰ ਗਿਆ ਤਲਹਾ ਕਾਦਰੀ ਪਿਛਲੇ ਮੁਕਾਬਲੇ ਮੇਂ ਆਪਣੀ ਟੀਮ ਕੋ ਮੈਂ ਜਿਤਵਾਨੇ ਮੇਂ ਅਹਿਮ ਕਿਰਦਾਰ ਅਦਾ ਕੀਆ ਹੈ ਤਲਹਾ ਕਾਦਰੀ ਨੇ ਵੈਰੀ ਵੈਲ ਪਲੇਡ ਯਾਰ ਬਾਬਾ ਮੁਬਾਰਕ ਹੋ ਪਹਿਲੀ ਟੀਮ ਜੋ ਸੈਮੀ ਫਾਈਨਲ ਮੇਂ ਜਾ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਚਲਾਂ ਜੀ ਅਗਲਾ ਬਾਲ ਫੈਜ਼ਾਨ ਫੈਜ਼ੀ ਸਾਹਮਣੇ ਹੈ ਕਮਰ ਵੈਰੀ ਵੈਲ ਬਾਲ ਯਾਰ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਸਵਿੰਗ ਐਂਡ ਦਾ ਮਿਸ ਔਰ ਆਨਾਗਾ ਇੱਕ ਵੈਰੀ ਵੈਲ ਬੋਲਿੰਗ ਬਾਏ ਫੈਜ਼ਾਨ ਲੈਫਟੀ ਫਰੋਮ ਕਮਾਲੀਆ ਕਮਾਲੀਆ ਕਾ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦਾ ਕਮਾਲ ਕੀ ਬੋਲਿੰਗ ਕਰਤਾ ਹੁਆ ਖਤਰਨਾਕ ਬੈਟਸਮੈਨ ਵੈਰੀ ਵੈਲ ਬਾਲ ਬਟ ਵਾਈਡ ਬਾਲ ਅੰਬਾਰ ਕਾ ਇਸ਼ਾਰਾ ਹੈ ਪੇਸ ਅੱਛੀ ਹੈ ਪਰ ਗੇਂਦ ਜੋ ਹੈ ਵੋ ਵਾਈਡ ਹੈ ਦੁਬਾਰਾ ਕਰਨਾ ਹੋਗਾ ਇਸ ਬਾਲਰ ਕੋ ਯੇ ਬਾਲ ਕੁਆਟਰ ਫਾਈਨਲ ਮੁਕਾਬਲਾ ਇਸਕੇ ਬਾਅਦ ਲਾਸਟ ਮੈਚ ਹੋਗਾ ਅੱਜ ਕੇ ਦਿਨ ਕਾ ਔਰ ਕੋਈ ਇੱਕ ਟੀਮ ਜੋ ਹੈ ਵੋ 50,000 ਰੁਪਏ ਕੀ ਹੱਕਦਾਰ ਕਰਾਰ ਪਾਏਗੀ ਕੌਣ ਸੀ ਹੋਗੀ ਵੋ ਟੀਮ ਫਿਲਹਾਲ ਕੇ ਲੀਏ ਯੇ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਕਿ ਕੌਣ ਸੀ ਹੋਗੀ ਵੋ ਟੀਮ ਤਮਾਮ ਦੋਸਤੋਂ ਨੇ ਵੀਡੀਓ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਨਾ ਹੈ ਚੈਲੇਂਜ ਜੀ ਅਗਲਾ ਬਾਲ ਫੈਜ਼ਾਨ ਫੈਜ਼ਾਨ ਲੈਫਟੀ ਸਾਹਮਣੇ ਹੈ ਆਤਿਫ ਅਯੂਬ ਵੈਰੀ ਵੈਲ ਬੋਲਿੰਗ ਯਾਰ ਫੈਜ਼ਾਨ ਕਮਾਲੀਆ ਕਿਆ ਕਮਾਲ ਕੀ ਬੋਲਿੰਗ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ ਫੈਜ਼ਾਨ ਲੈਫਟੀ ਫਰੋਮ ਕਮਾਲੀਆ ਇੱਕ ਕੇ ਬਾਅਦ ਇੱਕ ਸ਼ਾਨਦਾਰ ਜਾਨਦਾਰ ਔਰ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਡਿਲੀਵਰੀਜ਼ ਕਰਦੇ ਜਾ ਰਹੇ ਹੈ ਫੈਜ਼ਾਨ ਬਈ ਸਟੇਟਸ ਆਹੀ ਲਾ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਜਾਣ ਗਿਆ ਲਾਸਟ ਬਾਲ ਕਰੇਗੇ ਆਪਣੇ ਓਵਰ ਕਾ ਅਭੀ ਤੱਕ ਆਤਿਫ ਅਯੂਬ ਐਂਡ ਕਮਰਾਜ ਦਾ ਬੱਲਾ ਬਿਲਕੁਲ ਖਾਮੋਸ਼ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕੋਈ ਬੜੀ ਸ਼ਾਨ ਨਹੀਂ ਖੇਲ ਪਾ ਰਹੇ 148 ਕੇ ਬੱਲੇਬਾਜ਼ ਅਗਲਾ ਬਾਲ ਵੈਰੀ ਵੈਲ ਯਾਰ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਬਾਲ ਅੰਪਾਇਰ ਕਾ ਇਸ਼ਾਰਾ ਐਕਸਟਰਾ ਕੇ ਗ੍ਰਾਂਸ ਆਏਗੇ ਸਕੋਰ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਆਊਟ ਕਲਾਸ ਬੋਲਿੰਗ ਬਾਇ ਫੈਜ਼ਾਨ ਲੈਫਟੀ ਫਰੋਮ ਕਮਾਲੀਆ ਹਾਮਿਦ ਹੈਮੀ ਰਮਜ਼ਾਨ ਬੱਲੀ ਬਾ ਮੁਕਾਬਲਾ ਆਤਿਫ ਅਯੂਬ ਤਨਵੀਰ ਟਾਈਗਰ ਆਕਾਸ਼ ਟੋਬਾ ਫੈਜ਼ਾਨ ਲੈਫਟੀ ਬਾ ਮੁਕਾਬਲਾ ਕਮਰ ਰਾਜਪੂਤ ਉਸਾਮਾ 323 148 ਹਾਫਿਜ਼ ਕਲੱਬ ਵਰਸਿਸ 386 ਚਾਂਦ ਕ੍ਰਿਕਟ ਕਲੱਬ ਔਰ ਇਹ ਮੁਕਾਬਲਾ ਬਿਲਕੁਲ 5 ਓਵਰਸ ਕਾ ਹੈ 5 ਓਵਰਸ ਪਰ ਮੁਸ਼ਤਮਿਲ ਹੈ ਇਹ ਮੈਚ ਬੜਾ ਸ਼ਾਰ ਜਹਾਂ ਪੇ ਗਿਆ ਮੇਰੀ ਆਪ ਨੇ 4 ਰਨਸ ਕੇ ਲਿਏ ਖੇਲਾ ਹੈ ਆਤੀ ਡੋਲਨ ਨੇ ਔਰ ਰਨ ਕੇ ਜੈ ਉਹ ਹਾਫ ਕਰ ਦੇ ਹੈ 4 ਸਕੋਰ ਕੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਹਬਰੀ ਸੀ ਇਹ ਗੇਟ ਦੇ ਬਾਹਰ ਜਾ ਕੇ ਬਾਈਓ ਵੈਰੀ ਵੈਲ ਪਲੇਡ ਯਾਰ ਵਾਲਕਮ ਅਸਲਾਮ ਜਨਾਬ ਮੋਹਤਰਮ ਮੁਹੰਮਦ ਉਸਾਮਾ ਮਿਰਜ਼ਾ ਵਾਲਕਮ ਅਸਲਾਮ ਮੀਆਂ ਨੀਸ ਭਾਈ ਵਾਲਕਮ ਅਸਲਾਮ ਜੀ ਜਨਾਬ ਅਲੀ ਰਾਜਪੂਤ ਕੱਲ੍ਹ ਖੇਲੇਂਗੇ ਨਦੀਮ ਅਹਿਮਦ ਭਾਈ ਆਜ ਨਹੀਂ ਹੈ ਵੋ 290 ਸੇ
प्लीज अपने डॉक्टर तक पहुंचे, आपको बुला रहे हैं दर्शन वाले प्लीज आ जाइए। माशाल्लाह काफी अच्छी बॉलिंग की है इस बंदे ने और अपनी टीम को मैच विन कराने का खास लबरदार भाई इवेंट है ये 200 का। कादरी ने 20 रन सेव किए हैं 2024 जिसके जी फॉल करना चाह रहे हैं महमूद अकबर जट एंड नवीद अकबर जट टूर्नामेंट के स्पॉन्सर हैं जनाब तोहीद अकबर जट एंड तनवीर अकबर जट जिसे सर तरसी है चेयरमैन एफसीबी शहजाद शफी कैसे और वाइस चेयरमैन एफसीबी फरहान रजाक साहब। 2 रजाइमट है 16 टीमें एंट्री फ्री है 2 तहसील ओपन 2 एफसीबी ओपन के साथ पहला इनाम 1 लाख दूसरा इनाम 50,000 और तमाम मैचेस बिल्कुल लाइव जा रही हैं एफसीबी स्पोर्ट्स और केसीटी टेलीविजन यूट्यूब चैनल पे। क्या ठीक करो रिजवान भाई क्या ठीक करना है आप देखें दोबारा ध्यान से देखें यहाँ पे हामिद हैमी रमजान बल्ली आतिफ अयूब तनवीर टाइगर जो कि तहसील ओपन है और मध्य मुकाबला काशतोबा फैजान लेफ्टी कमर राजपूत और उसामा है। ये हालात है जनाब ये फिलहाल जो है वो हालात है। नवीद भाई वालेकुम अस्सलाम अल्हम्दुलिल्लाह भाई मैं बिल्कुल ठीक हूँ अल्लाह पाक की जात का बड़ा करम है जी। मैं गलत लिखा है बिलाल मैंने रिजवान भाई से कर लिया है दोबारा देखें आप। इमरान भट्ट इधर से भी खेल रहा है जी नहीं जनाब इमरान भट्ट हार गया और यार ये ना पिक्चर्स भाई हैं वो जो उनके पास पहला था उन्होंने वही पेश कर दिया तो जिस वजह से ऐसा हुआ है बाकी मैंने चेंज अभी कर दिया तो आप चेक करें शफल करके चेक करें तो अब आपके पास चेंज शो होगा यहाँ पे दूसरा वो करने के लिए आगे सजा चांद टीम कैप्टन शॉट आया स्लॉट में जाएगा बॉल सामने प्लॉट में 6 रन ये चेक करें यार स्कोरिंग ने तो मैच का मजा दोबारा कर दिया है 325 लिखा है 386 लिखो मैं भी चेक कर रहा हूँ नहीं जनाब मैं यहाँ पे मैंने सारा सेट कर दिया आप दोबारा चेक कर लें एक मरतबा बचा लिया यार हमें रमजान बली ने बली भाई बॉल छोड़ना नहीं है कोई भी सब से कहो मैंने बैक बैक कर लिया यार लाहौर से आते वक्त मेरा काम ही कर देना रिजवान भाई आप अगर लाहौर में है तो छोटा सा काम है आपके लिए अगर वो कर दें तो बड़ी मेहरबानी होगी अगर नहीं करेंगे तो भी कोई मसला नहीं है क्योंकि इंसान भाइयों को ही काम कहता है तो फिलहाल मैं आपको एज ए ब्रिक ब्रदर जो है वो क्या थोड़ा काम कहना है तो व्हाट्सएप पे रब्ता कर लें इधर नहीं बताना व्हाट्सएप पे बताऊंगा। शॉट अगेन सिक्स अगेन बाजुओं का जोर छक्कों का शोर एक के बाद एक आता जा रहा है। रिजवान भाई मेरा नंबर पेज पे है 208 वाला वहां पे आप मुझे मैसेज कर दें छोटा सा फिर मैं आपको बता दूंगा तो अगर हो सके तो वो कर दें और शुक्र करेंगे हम आपका शुक्र होंगे हम आपके। तोहीद भाई को अस्सलाम वालेकुम कासिम मिर्ज़ा भाई कासिम भाई तोहीद भाई इस वक्त मेरी पहुँच से दूर है बाकी मैं उनको कह दूंगा जी जी 6 से पहले वाइड हुआ था 21 रन हो गए बंडल ऑफ थैंक्स रिजवान भाई बहुत बहुत शुक्रिया यार आपका। वंस अगेन अगला बॉल सजा शॉट और बढ़िया हिट लाजवाब शॉट यार लाजवाब शॉट टाइम से कर लेना मैसेज टाइम से कर ले मैसेज ये ना हो जो चीज मैंने मंगवानी है दुकान बंद हो जाए पैसे आपको पूरे दूंगा इस चीज की आपने बिल्कुल भी फिक्र नहीं करनी रिजवान भाई वेरी वेल प्लेड बाय कमर पिछले मैच में भी इन्होंने ताबड़तोड़ बल्लेबाजी की थी जल्दी आउट हुए थे पर अपनी छाप छोड़ के गए थे पिछले मुकाबले में बल्कि अपनी टीम को मैच जितवा के आउट हो गए थे। शहजादा कमर बिल्कुल एफ्स भी ओपन है कमर 6 बॉलों में 18 रन जोड़ लिए अच्छी बैटिंग करते हुए कमर राजपूत कमर राजपूत वेरी वेल प्लेड जी नवीद भाई याद बचाएं कमर क्या अपनी टीम को सेमीफाइनल तक ले जाएंगे क्योंकि सामने हामिद हसन हैमी और रमजान बल्ली हैं जिन्होंने पिछले मैच में इस इवेंट का सबसे बड़ा टोटल 118 रन का जो टोटल है उसको चेस किया है क्या लगता है दो खेलेगा फाइनल कमाल बल्लेबाजी आज पहले फाइनल में जाने की जंग है बोले तो भाई यार हमारे जो कमांडर फोर्स हैं बोले पर मार करते जाए मेहरबानी करें विनर ने सेमीफाइनल में जाना है वंस अगेन अगला बॉल सजा चांद शॉट अगेन सिक्स अगेन हेलीकॉप्टर सिग्नेचर शॉट यहां पे रन से आएंगे सामने एक फ्लैक्स लगी है डीसी मोबाइल शॉप की अगर इस फ्लैक्स पे कोई बंदा बॉल हिट करता है बल्ली भाई तो उसको 1,000 मिलेगा ठीक है यार जी आप कह रहे हैं जी आप कह रहे हैं बल्ली भाई ये तो थोड़ा जो छोटा ला देने ना फिर लग जाने नहीं नहीं बल्ली भाई नहीं ऐसा नहीं है कुछ भी नामुमकिन नहीं होता पिछले मैच में 118 रन भी नामुमकिन लग रहे थे पर नहीं थे
सजा चांद कमर चार छक्के लगा दिए हैं और ये पांच छक्के पिछले मैच में सजाद जान ने 10 से 12 रन कवर किया था। फिलहाल जो हालात हैं वो आपके सामने हैं। कमाल की बल्लेबाजी यहां पे कमर की जान से एक के बाद एक बढ़िया शॉट रन 6 आते जा रहे हैं। पांच छक्के कमर लेकिन मुश्किल गली है, छक्का लगाना पड़ेगा या फिर इस पर भी दे सकते हैं। कोई बॉलर सीनियर है कुछ भी लोग कर सकते हैं, कमरा है दिल की बात है, बाकी अल्लाह ख्याल करे। अगला बॉल देखते हैं क्या होगा। मार डिप्टी बिल्कुल इस वक्त आपे से बाहर है। अगला गेंद और ये हमें टारगेट करके रहेंगे, बॉलर ने ठान लिया है। बल्ली भाई भी पूरी एफर्ट कर रहे हैं कि ब्रॉडकास्टर्स को बचा लें, क्योंकि बिल्कुल बनता भी है यार हमें बचाना, क्योंकि हमें बॉल लग गई कैमरा बंद हो जाएगा। दुआवां भाई साड़ियां तो नहीं लगनियां फिर। जिस बंदे का ये मोबाइल है उसकी जान हाथ में आ जाती है, इतना मुझे पता है। लास्ट बॉल चांद वंस अगेन। अगला बॉल फिर मेरे पास यही है, पिता तो मैं स्टैंड को साइड पे कर सकता हूं मैं। अगला बॉल शॉट, नो लुक, 100% ब्यूटीफुल शॉट, बहुत ज्यादा बढ़िया, सो ब्यूटीफुल शॉट। ओ माय गॉडनेस, 1000 था 2000 हो गया। 6 छक्के कमर ने मार दिए हैं, 6 छक्के कमर राजू ने एक ओवर में मार दिए। ओ माय गॉडनेस, 38 इस बॉलर को लग गए हैं, क्या कहने यार। सर कामरान सरफराज सोनू सिंह भाई को वेलकम, रजाना के बिग स्पॉन्सर टू एफसीबी स्पोर्ट्स के ग्रेट पेज पे वेलकम कहेंगे हमारे प्यारे स्पॉन्सर। बहुत बहुत शुक्रिया सोनू भाई, आपने हमें ज्वाइन किया है, बड़ा लॉट थैंक्स। बली भाई सोनू भाई का सलाम रजाना से, ये स्पॉन्सर हैं जो हाजी 11 के। सुन भाई ओके ओके सलाम कह दिया है आपका कमर, बिल्कुल यार गुड गुड गुड, टू गुड यार टू गुड। 46 है भाई, 46 रन इकॉनमी साथ की, देखते हैं क्या होगा इस बॉलर की। फैजान ने 7 रन दिए, माई फेवरेट प्लेयर, देखते हैं क्या होगा। फिलहाल तो एफसीबी ओपन का बल्ला चल रहा है, जो तहसील ओपन है इलाके का उसका बल्ला खामोश है। 5 गेंदों पे 6 रन बनाए हैं और कमर ने यहाँ पे 9 बालों पे 36 तेज तरीन खेल रहे हैं। कैमरा ना बंद होना देना जी जनाब, बिल्कुल ये तो अब बल्ली भाई के ऊपर है, अगर बॉल लग गई तो फिर कैमरा बंद हो जाएगा, नहीं लगेगी तो हम चलते रहेंगे आपके साथ बने रहेंगे। बाकी अल्लाह पाक का करम है, कीपर मजबूत है, बॉल नहीं छोड़ रहा, वरना कीपर बिल्कुल भी एफर्ट नहीं करते हैं कि ब्रॉडकास्ट बचाव ही नहीं चले। कमाल बल्लेबाजी हो रही है आज। अगला बॉल फैजान, हियर वी गो, वेरी वेल बॉल यार, वेरी वेल बॉल। एक रन का होगा इजाफा, ये बॉलर ने पिछला ओवर भी अच्छा किया था, 8 रन का। क्या बात है, वेरी वेल प्लेड यार महद भाई, नहीं कोई नहीं बैठ गया, आते बैलन फेस करेंगे आप। यहां आ गया सी गोल में देखते हैं क्या होगा। ये कहना थोड़ा मुश्किल है कि क्या होगा, पर जो होगा वो मंजूर खुदा होगा। शॉट आया स्लॉट में जाएगा, लेग एरिया वाले प्लॉट में, 6 रन। तेरी क्या बात है, तहसील अपन बल्लेबाज आज कमाल बैटिंग कर रहे हैं यार, परेशानी बन गई है डग आउट में। वंस अगेन अगला बॉल, फैजान सामने है, आती ढोलन, हियर वी गो, वाइड बॉल अंपायर का इशारा, इब्राहिम आएगा, वाइड बॉल गिवन बाय द अंपायर। यार कमेंट्स आना बंद हो गए हैं, शेयरिंग कम हो गई है, पता नहीं हमारे व्यूअर्स को क्या हो गया है। सो तो नहीं गए भाई, हम तो जाग रहे हैं, आप कहाँ चले गए हो यार। कमर ने 10 गेंदों पे 36 रन बनाए, आतिफ अयूब ने 5 गेंदों पे 11 बनाए, देखते हैं क्या होगा।
अगला बॉल यहाँ पे करेंगे फैजान, सामना करेंगे आतिफ अयूब, शॉट क्या जवाब, कोई जवाब नहीं शॉट का, रन छे आएंगे, वेरी वेल प्लेड आतिफ अयूब, एक के बाद एक छक्का आया 337 वाला, छे बॉलों पे 17 रन, लगातार दो छक्के। अगला बॉल फैजान, मैच शॉट मार दिया, ये क्या है यार, क्या शॉट है यार, आरती डोलन तेरे क्या कहने जी। जी आप जाओ वकास भाई, आपकी तो टीम है, बाकी लोग पता नहीं कहाँ चले गए, मैं उनको देख रहा हूँ। वेरी वेल प्लेड हाफिज क्रिकेट क्लब, 148 कल चैंपियन भी बने, 323 तरांडी में जो 8 टीमों का टूर्नामेंट हुआ था वहाँ पे, और आज क्या कमाल की बल्लेबाजी कर रहे हैं। अगला बॉल हियर वी गो वंस अगेन शॉट, ओहो हो बाजुओं का जोर, छक्कों का शोर, एक के बाद एक तीसरा छक्का इस ओवर में, टोटल 4 छक्के, हैट्रिक भी की है, 4 छक्के भी मार दिए हैं बॉलर को, 34 रन का ये मेगा ओवर, 27 रन का ये ओवर करके गया फैजान, 27 रन का ये मेगा ओवर, 3 ओवर में 73 रन, अभी तक ये सबसे हाईएस्ट एवरेज है जिस हिसाब से ये खेल रही है टीम। रन बताए जी उस्मान जी 73 रन, कमर भाई जाने दे यार, छोटा स्पॉन्सर बड़ी बड़ी बातें हमारे साथ मौजूद, कैसा लग रहा है आपको अपनी टीम का मैच देखते हुए? हाँ हाँ ठीक है कमर भाई ठीक है। उस्मान भाई रन बताए 73, ओके 73 रन है जी, 73 रन ऑन द बोर्ड, 3 ओवर 73, 3 ओवर में 73 रन हो चुके हैं। हमें हसन हमी आ गए, अब खुद ही आना होगा क्योंकि रन से ही बड़े ज्यादा बन गए। पहला बॉल सामने कमर, पहला बॉल आकाश भाई को आपके सामने बॉल पड़ा है, तो युग भाई कह रहे हैं आपने अंपायर को पकड़ानी है, ये बॉल इधर पड़ा है, इधर राइट साइड के बिल्कुल सामने, ओके थैंक यू, ये तो युग भाई ने कहा है, हैं पराठा बॉल। डीसी बैल बिग स्पॉन्सर बिल्कुल मौजूद है हमारे साथ, उनका फ्लैक्स बिल्कुल लगा हुआ है सामने के जाने, तो आप छक्का लगाएंगे तो 1000 बिल्कुल मिलेगा। पिछले मैच में भी 386 की टीम को लगे थे 118 जो कि इन्होंने बना लिए थे, पर फिलहाल मामला कुछ खतरनाक ही है। शॉट अगेन, पावर यार, कमर 12 गेंदों पे 48 रन की शानदार इनिंग खेल गए, 2 रन बाकी हैं 50 हो जाएगी, 2 रन बाकी हैं 50 रन कंप्लीट कर जाएंगे। अजय भाई ये क्या कह रहा है यार, अगला बॉल हैमी आई बॉल करेंगे और ये लेग बाय हुआ है, रन आएंगे 4 रन आएंगे लेग बाय के, 86 रन हो चुके हैं, पीछे जो थर्ड मैन एरिया में फील्डर हैं उन्होंने बॉल छोड़ दिया है, रन 86 हो चुके हैं,
यहाँ पे अभी तक के लिए रन हो चुके हैं 86 ओवर का अगला बॉल हामिद हसन हामी करेंगे सामना करेंगे कमर राजपूत देखते हैं जनाब क्या होगा ओवर का नेक्स्ट बॉल है वी गो और ये फंबल हो गए हैं वापस जाएंगे वापस जाना ही होगा नेक्स्ट बॉल करेंगे हामिद हसन हामी शॉट खेला है फिर एक 91 रन 91 रन हो चुके हैं 8 बॉल्स का खेल अभी जो है वो बाकी है कट कर लो ना विकेट भी देंगे अगला बॉल हामिद हसन हामी हाँ जी कान में रन शॉट खेला कैच का चांस कैच असद ने पकड़ा है 91 रन पे पहला खिलाड़ी आउट हो गया है वालेकुम अस्सलाम बाबर मलिक भाई वालेकुम अस्सलाम अली रजा भाई 324 मैच लूज कर गई है और बाहर हो गई टूर्नामेंट से 324 चेयरमैन 11 मैच हार गई है और इवेंट को खैराबाद कह गई है पिछले मैच में इन्होंने इनका स्ट्राइक रेट 133 का आ रहा है 8 रन किए हैं और 133 का स्ट्राइक रेट है इनका हामिद हसन हामी नेक्स्ट बॉल करेंगे ओवर का सामने मोहम्मद नाजिम वालेकुम अस्सलाम सनी राजपूत वालेकुम अस्सलाम भाई जान क्या हाल है कैसे हो वंस अगेन हैमी अगला बॉल सामने मोहम्मद नाजिम बिल्कुल चौकों छक्कों पे विकेटों पे बिल्कुल दिए जा रहे हैं एक के बाद एक यार स्पॉन्सर नहीं थकने वाले प्लेयर थक जाएंगे ये बात कन्फर्म है यार नए बैट्समैन आ गए हैं छोटा वैसे 97 रन हैं यहां पर जी छोटा वैसे 91 91 रन लास्ट ओवर बिल्कुल आ गए हैं जी छोटा वैसे नेक्स्ट बल्लेबाज जी बट नहीं चले बट ने बस आखिरी ओवर तक गया था मैच 2 छक्के बाकी रह गए थे जो कि नहीं लगे मैच बन भी गया और फिर बिगड़ भी गया चले जी इजाज़ आए पहला बॉल करेंगे 91 रन हैमी का बड़ा ही अच्छा मार 50 रन 50 रन 50 कम्स अप बाय कमर कमर भाई 50 पूरा हो गया कमर के 50 रन के ने खेल लिया कमर राजपूत ने जी आए दिन नया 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 बैट पकड़ते इजाज़ है जी मन से कहने अगला बॉल इजाज़ सामने कमर शॉट बेहतरीन रन आएंगे 6 103 रन हो गए 103 रन छक्का कमर की जानिब से 16 गेंदों पे 61 रन की तेज तरीन इनिंग कमर की जानिब से और नेक्स्ट बॉल अगला बॉल करेंगे जहां साइड को चेंज किया है बेहतरीन और ये 6 कोई गलती नहीं है पर छक्का फिर भी लग गया पिछले मैच जब 118 बने थे इस मैच में भी क्या होते ही होंगे हाँ देखते हैं बस
17 ਬੋਲੋ 67 ਰਨ ਦੀ ਸ਼ਾਨਦਾਰ ਨੇ ਬੜੇ ਬੱਲੇਬਾਜ਼ ਬੜੇ ਮੈਚ ਬੜਾ ਖਿਡਾਰੀ ਅਭੀ ਤੱਕ ਕਮਾਲ ਬੈਠੇ 3000 ਬਿਲਕੁਲ ਇਨਾਮ ਆਦ ਸੇ ਨਵਾਜ਼ੇਗਾ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ 9 ਛੱਕੇ ਲਗਾ ਗਏ ਹੈ ਲਗਾਤਾਰ 9 ਛੱਕੇ ਕਮਰ ਕੇ ਬੱਲੇ ਸੇ ਲੱਗ ਗਏ ਪਿਛਲੇ ਓਵਰ ਮੇਂ 6 ਛੱਕੇ ਮਾਰੇ ਹੈ ਸਜਾ ਚਾਂਦ ਕੋ ਔਰ ਯਹਾਂ ਪੇ 3 ਛੱਕੇ ਲਗਾਤਾਰ ਵੈਰੀ ਵੈਲ ਸਵਿੰਗ ਐਂਡ ਦ ਮਿਸ ਵੈਰੀ ਵੈਲ ਬਾਲ ਵੈਰੀ ਵੈਲ ਬਾਲ ਬਾਏ ਇਜਾਜ਼ ਪੇਸਰ ओवर का नेक्स्ट बॉल बॉलर आई बॉल करेंगे हेवी गो सामने कमर शॉट यहां पे खेल गए हैं एक रन तो बनेगा पर दो बनाने हैं एक नहीं दो बनाने और ये खुद ही बनवा दिए फील्डर ने गलत होकर के 111 अगर छक्का लग गया फिर से 118 हो जाएंगे अगर छक्का लग गया 118 फिर आ जाएंगे बैटिंग पे जी जनाब लग तो यही रहा है व्यूअर्स पहले हमने 118 रन चेस किए थे अब देखते हैं कितना चेस करते हैं कितना टारगेट मिलता है इसकी साइड को शॉट किया रन जा रहे हैं अब जो है वो 116 कर रहे हैं दो रन कम हुए स्पॉन्सर तोहिद अकबर जल्दी फील्डिंग स्टार्ट करें यार जल्दी मेहरबानी करें चेहरे दिखा दें अदील भाई मैं अभी दिखा देता हूं चेहरे के बाद एक मैच इस बार की है तो फील्डिंग स्टार्ट करें जी बहुत शुक्रिया हमारे सारी बोले पकड़ा दें मेहरबानी करके बहुत शुक्रिया जी ओए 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 ये पकड़ना जरा बिल्कुल एक मिनट में होनी है ओए उधर तक जाना वहां खत्म कर रहे सारा कुछ कार खत्म है बस ठीक है ਕਰ ਦੇ ਕਰ ਓਏ ਓਏ ਉੱਥੇ ਤੱਕ ਜਾਣ ਦੇ ਨਾ ਸਟੇਜ ਤੱਕ ਖੜ ਤੋ ਜਾ ਓਏ ਉਂਗਲੀ ਹੈ ਇਹ ਤੁਹਾਡਾ ਓ ਭਾਈ ਅਰੇ ਤੱਕ ਸੀ ਤੂੰ ਦੱਸ ਕੀ ਦੱਸ ਮਮਾ ਤੂੰ ਇਹ ਨਾ ਇਹਨਾਂ ਦੱਸਿਆ ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ ਆਪਨੇ ਕਹਾ ਕਿ ਸਪਾਂਸਰ ਤੋਹੀਦ ਅਕਬਰ ਜੱਟ ਦਾ ਚਿਹਰਾ ਦਿਖਾ ਦੇ ਤਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਹਮ ਆ ਗਏ ਹੈ ਤੋਹੀਦ ਭਾਈ ਦਾ ਚਿਹਰਾ ਆਪਕੋ ਦਿਖਾਣੇ ਕੇ ਲੀਏ ਸਾਥ ਮੇਂ ਐਫਸੀਬੀ ਕੇ ਵਾਈਸ ਚੇਅਰਮੈਨ ਹੈ साथ में नुमान खान न्याजी भाई हैं माशाल्लाह ये चेक करें हमारी आवाम जो कि इस वक्त 288 की सरजमी पे मौजूद है ये कमेंटेटर्स का पैनल है और ये चेक करें यार इधर भी रश है और इधर भी बिल्कुल ऐसा ही माहौल है वहाँ पे भी टीमों का रश पड़ा है शकीने क्रिकेट आए हैं यहाँ पे जी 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 वो देखें ये दीवारें चेक करें दूर दूर से आवाम आई है बिल्कुल एफसीबी का वर्ल्ड कप देखने के लिए आई है ये बड़ी आवाम तोहीद भाई क्या हाल है ये अदील जट भाई हैं कोई उन्होंने बड़ा इसरार किया कि जी तोहीद भाई को देखना है तो उनका चेहरा दिखा दें आप ओके जी अब वापस से चलते हैं क्योंकि अब इनिंग का फिर से आगाज़ होगा तो कोई नहीं इंशाल्लाह फिर टाइम निकालेंगे इनका स्पेशल एक इंटरव्यू रिकॉर्ड करेंगे तो बिल्कुल वो पेज पर पे ज़रूर अपलोड किया जाएगा क्योंकि ये दो स्पॉन्सर जनाब तोहीद अकबर एंड तनवीर अकबर एफसीबी की जान है यार इन्होंने बड़ी बड़ी अनाउंसमेंटें पहले ही करवा दी हैं और बिल्कुल वो पूरी भी हो रही हैं दिल भाई अब आप खुश हो ये आप पहले एक बार ये कपड़ा सही तरह पीछे फेर लाए नहीं हूँ तो गर्मी नहीं है जी आहो नहीं होना गर्मी हूँ तो नहीं इन्ना इशू 5:30 बज गए यार टेक्नोलॉजी भाई बहुत अगे पहुंच गई है मैं कहना फिर चैनल कहना कैमरा ही भेज ਬੰਦਾ ਖੇਡਣਗੇ ਤਾਂ ਫੇਰ ਹੀ ਆ ਤੁਹਾਡੀ ਕਿਹੜੀ ਟੀਮ ਹੈ ਇਹ ਅਨਾਊਂਸਮੈਂਟ ਇਹਨਾਂ
ਕਿਹੜੀ ਟੀਮ ਹੈ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਸਾਡੀ ਤੇ ਰਚਿਆ ਤੂੰ ਨਾ ਗਿਆ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਪਰ ਫੜ ਕੇ ਬੰਨ वेलकम बैक मैच में वापस आते हैं। बैट्स को बाहर डिलीवर कर दिया जाएगा। आपसे मेहरबाना रिक्वेस्ट है बैट्स को जो भी आपके पास फ्री बैट्स हैं जल्दी से ट्वीट पे डाल के भेज दें। हम उनको बिल्कुल टेप्स करते हैं इनके ऊपर। चलें जी मैच का आगाज बिल्कुल यहाँ पे होने लगा है। सलामी जोड़ी आ गई है रमजान बल्ली और उनका साथ यहाँ पे देंगे अहमद हसन हैमी। 116 रन चेज करने हैं पिछले मैच में 118 करने थे पर यहाँ पे फिलहाल तो की करना 116 करने हैं। दो रन कम है इतनी बेहतरी आई है यहाँ पे 116 रन टू विन है। देखते हैं अब क्या होगा। भाई आ ही जा रहे हैं कमर ने 20 बॉलों पे 73 रन की शानदार इनिंग खेली है जिसमें उन्होंने 9 छक्के लगातार लगाए 54 रन लगा। और दोस्तों 116 रन का टारगेट है 30 बोले हैं बस। ठीक है 116 रन का टारगेट है बॉले 30 हैं 5 ओवर में 116 रन बनाना होंगे। पहले टारगेट से 2 रन पीछे हैं रमजान बल्ली और अहमद हैमी आ चुके हैं दो बेहतरीन ओपनर। करना है तो 116 रन का टारगेट को बिल्कुल आपको चेस करना पड़ेगा। एफसीबी वर्ल्ड कप 2024 और बॉलर है तनवीर टाइगर कमालिया तहसील ओपन में नुमाइंदगी कर रहे हैं। सुबह से लेकर अब तक बिल्कुल प्रॉपर इंतजाम किए गए बगैर किसी हिचकिचाहट के मैचेस को शुरू करवाया गया और बिल्कुल अपने इख्तितामी मराहल की तरफ दाखिल हो चुके हैं। हाफज क्लब 148 यहाँ पे बॉलिंग करेगा सेकंड इनिंग्स में। बॉलर है तनवीर टाइगर जिनमें सिर्फ इनाम थे इनाम तकसीम किए गए अभी तक छक्का लगाए फिर भी इनाम आपका 2 साल लगाए फिर भी आपका इनाम तो वो भी बहुत टूर्नामेंट है इसे टोबा का और बिल्कुल आपके टॉप के साथ जारी सारी है। वो टूर्नामेंट नहीं है वर्ल्ड कप आओ भाई टूर्नामेंट गई है भाई इधर गल सुन कर। और बॉलर है गेंद करेंगे तनवीर टाइगर एफसीबी वर्ल्ड कप टेबॉल क्रिकेट इवेंट जिसमें पहला ही गेंद बड़ा बेहतरीन किया है यहाँ पे तनवीर टाइगर। रन आएगा एक्स्ट्रा का। अंपायर ने यहाँ पे दोनों बाजुओं को फिजा में किया है बुलंद और कॉल दी है कि ये लीगल बॉल है अनलीगल बॉल है एक रन साथ जुड़ेगा बगैर गेंद के। तो 115 रन बाकी है। रमजान बल्ली जिनका तल्लक पीरवाल से है स्ट्राइक पर मौजूद है। तनवीर टाइगर फ्रॉम कमालिया करेंगे पहला गेंद करेंगे और अच्छा बॉल डॉट गेंद होगा यहाँ पे दोस्तों डॉट गेंद होगा। सब भाइयों ने वीडियो को शेयर करना जितने दोस्त भाई मेरे साथ जुड़ चुके हैं। इससे पहले आतिफ लेफ्टी ने बड़ी बेहतरीन इनिंग्स खेली बड़ी जबरदस्त बैटिंग की आतिफ लेफ्टी और अभी भी कमाल इनिंग्स खेली इन्होंने। इस मैच का अगर मैं आपको हाल अहवाल बताता चलूं तो ये दोनों पेयर ऐसे बरसे थे कि जैसे आग बरसती है। आपको पता है टेम्परेचर कितना हाई रहा पिछले दिनों में आज भी काफी बेहतर था इसी की तरह इन्होंने बल्लेबाजी की और सजाद चांद 386 ओवरसीज ओए ग्रेट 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 बस का पैसा आना बाकी है। अंपायर डिसीजन यहां पे चेक कर रहा होगा अंपायर डिसीजन चेक कर रहा होगा यहां पे कर दी गई है और बगैर आउट के बैट बॉल पे इसको कन्वर्ट किया गया। अट्ठाईस बॉल हैं 115 रन चाहिए और बम्पर हुआ था ये गेंद रमजान बल्ली यहाँ पे बड़ा चांस है। आतिफ लेफ्टी ने बड़ा अच्छा कैच लिया था बड़ा बेहतरीन कैच किया था। इसके बाद भी एक फाइनल मैच है। तनवीर टाइगर बड़ी बेहतरीन और जबरदस्त गेंदबाजी 2 गेंद डॉट किए हैं 1 एक्स्ट्रा का रन दिया है
तो बड़ी नपी तुलिंग और बेहतरीन बॉलिंग कर रहे हैं तनवीर टाइगर फ्रॉम कमालिया। सामना करेंगे रमजान बल्ली फ्रॉम पीर माले, नुमाइंदगी कर रहे हैं तहसील ओपन में। चार रन मिलेंगे, चार रन आएंगे दोस्तों यहाँ पे, कमाल शॉट रमजान बल्ली के बल्ले से मिल गया चौका। जबरदस्त परफॉर्मेंस, आउटस्टैंडिंग, लाजवाब, कमाल कमाल कमाल। इस टूर्नामेंट में बेस्ट बैट्समैन के लिए 5,000 रुपए बिल्कुल मुकर्रर किए गए हैं, और जैसे कल का डे फाइनल मैच होगा, टाइम यार बहुत कम है, आपसे गुजारिश है बगैर शायद मीटिंग के आपने इस मैच को शुरू करवाना है, काइंडली अंपायर से गुजारिश है बगैर किसी तकरीर के मैच को शुरू करवा के आपने रखना है। और बॉलर गेंद करेंगे एक बार फिर से, सामना करेंगे रमजान बल्ली, तनवीर टाइगर उठाकर खेले हैं, बहुत ही अच्छा कैच, जबरदस्त कैच कर गए अरसलान ने, खेल लिया वहाँ पे और कामयाबी मिल गई है यहाँ पे, कदम डगमगाए और कामयाबी मिल गई है रमजान बल्ली की सूरत में। मैच के लिए अगर बड़े टारगेट के पीछे जाना था तो बिल्कुल उनको 4-5 ओवर बिल्कुल क्रीज के ऊपर रहना चाहिए था। प्रीवियस मैच का हाल अहवाल आपके सामने, आखिरी बॉल तक ये बल्लेबाज कायम दायम रहा और बिल्कुल इस मैच का रोल रहा था। बेस्ट बॉलर के लिए बिल्कुल 5,000 रुपए मुकर्रर किए गए हैं, जैसे कल का फाइनल मैच होगा फाइनल सेरेमनी में भी इतने इनाम तकसीम किए जाएंगे कि आप सोच नहीं सकते। मैंने आपको पहले बताया था कि ये वो ख्वाब नहीं है जो सोते हुए देखते हैं, ये वो ख्वाब है जो हमने उजाले में देखा और दिन के उजाले में खत्म करेंगे। नए आने वाले बल्लेबाज चांद आ चुके हैं, बिल्कुल टीम है, कैप्टन है, चांद क्रिकेट क्लब के ओनर है। और आउट कर गए हैं यहाँ पे, बोल्ड कर गए हैं दोस्तों, और 1,000 रुपए चांद चांद पहली गेंद पे आउट हुए हैं, पहली गेंद पे आउट हुए हैं। 1,000 रुपए का नाम आपका बिल्कुल हमारे पास मौजूद है, जैसे ही फाइनल को टच किया जाएगा ये मैच खत्म होगा इंशाल्लाह ताला। चांद चांद इस टूर्नामेंट के आज के दिन में मीडियम ओवर अभी तक नहीं देखा गया, लेकिन छक्कों की बरसात देखी है और छक्कों की बरसात ऐसी हुई है कि 3-6-36 यानी कि 3 बल्लेबाजों ने 6-6 लगाए हैं, और जो वो वाद वर्ल्ड कप है ऐसा हिस्ट्री उठा के देख ले कि एक भी टूर्नामेंट हो के एक डे में 3 छक्के लगे हो, 3 बल्लेबाजों ने लगाए हो, मुझे आगे नहीं बता सकता बंदा, क्योंकि जो तकसीम अनामत जहाँ है वो कहीं भी नहीं मिलती जो एंटरटेनमेंट इस वर्ल्ड कप में मिली है। आपके इलाका में जिला टोपा में आप ढूंढ के दिखाइएगा, ढूंढने में अगर मिलेगा तो कहीं अकबर चट मिलेगा आपको। और असद आए हैं राइट हैंड बल्लेबाज, नए आने वाले बैट्समैन असद, 25 गेंदें 111 रन बाकी, सामना करेंगे तनवीर टाइगर का। पांच गेंदों पे 6 रन दिए, 2 आउट कर गए हैं, हैट्रिक चांस, हैट्रिक चांस इनके पास मौजूद है। 2024 अगर आप घर बैठे बैठे इस इवेंट को एंजॉय करना चाहते हैं एफसीपी स्पोर्ट्स को लाइव आप ज्वाइन कर सकते हैं। और आखिरी गेंद करेंगे, हैट्रिक चांस तनवीर टाइगर के पास, जीरो सरपरस्ती डिस्को ओवर कंप्लीट है इसी के साथ। शहजाद शफीक साहब और वाइस चेयरमैन एफसीपी फरहान रजाक साहब, इसके साथ चीफ ऑर्गेनाइजर में नवीद अकबर जट साहब, महमूद अकबर जट साहब, और इस टूर्नामेंट के नहीं बल्कि इलाका के बड़े स्पॉन्सर लेकिन इस वक्त इस वर्ल्ड कप से करवाने में लगे हुए हैं, तोहीद अकबर जट साहब और उनके बड़े भाई तनवीर अकबर जट साहब फराम जोके, इन्हीं की काफियों की वजह से इस टूर्नामेंट को बिल्कुल ऑर्गेनाइज किया गया
और अल्हम्दुलिल्लाह पहला डे यादगार डे बन चुका है। बड़ा ही दिग्गज प्लेयर है, लेकिन हमेशा से आपको पता है कि बहादुरों के साथ मिलता है, जो हिम्मत ज्यादा करेगा वो इस मैचेस को विन करेगा, यहाँ तक कि इस वर्ल्ड कप को नहीं उड़ेगा। लेकिन थोड़ा सा आपको बताता चलो, कल के डे में हंसला 11 में टकराएगी, जीत के आपके भाई गांव की टीम है, आपको चाहिए कि कल को भरपूर करे, इस ग्राउंड में मौजूद होना चाहिए, कल का डे फाइनल डे है। राजपूत आए बॉलिंग के लिए, कमर राजपूत, पहली बॉल चले जी आउट हो गए, अहमद हैमी आउट हुए हैं यहाँ पे। उनको पता है वो कितनी चीमती है विकेट है। दो बड़े बल्लेबाज, दो बेहतरीन बल्लेबाज कह सकते हैं, दोनों पवेलियन में जा चुके हैं, प्रीवियस मैच के मैन ऑफ द दोनों हीरो बिल्कुल अपने डगआउट में मौजूद हैं। आज ये टीम बिल्कुल फाइनल करती जाएगी कल के फाइनल डे के लिए, वो बिल्कुल बेताब होकर वेट करेगी अपने सेमीफाइनल के लिए, और कल के डे को इंशाल्लाह ताला मिलकर चार चांद लगाएंगे, और यादगार लम्हात को कैप्चर बिल्कुल किया जा रहा है, ऑफिशियल बिल्कुल यहाँ मौजूद है, हर तरह से कवरेज करने में लगे हुए हैं, कहीं से कोई चीज ऐसी सोशल मीडिया के लिए मिस ना हो जाए, तो जो कि इलाके को पता ना चले, ये इंटरटेन ना हो। और बॉलर कमर सामना करेंगे जाज, एक्स्ट्रा रन, एक्स्ट्रा रन मिलेगा यहाँ पे, फजूल खर्ची आप इसको कह सकते हैं, और आपको बिल्कुल फजूल खर्ची कम करना पड़ेगा। असद आ चुके हैं स्ट्राइक पर, मैच बिल्कुल वन साइड हो चुका है, तीन खिलाड़ी पवेलियन पहुंच चुके हैं, 8 रन, दूसरे ओवर का खेल जारी, 23 बॉल है, 108 रन चाहिए, दूसरा गेंद करेंगे कमर, वंस अगेन बेहतरीन बॉल, और एक रन मिलेगा आसानी से यहाँ पे, मोहम्मद बिलाल भाई अगर आप मेरी बात सुन रहे हैं ब्रॉडकास्टर एफसीबी स्पोर्ट्स के, तो मुझे स्क्रीनशॉट शेयर कीजिएगा अगर किसी भी रद्द बदल हुई है अभी में प्लीज। और बॉलर नेक्स्ट गेंद, अच्छा गेंद, कमर राजपूत, लेकिन अंदाज बिल्कुल इस्तेमाल किया गया, उनको पता चल चुका कि मैं जिनकी तरफ झकाव कर रहा हूँ, तो वो थोड़ा सा प्रेशर कम करने में कामयाब हो चुके हैं, दांत देने भी चाहिए क्योंकि इसी बल्लेबाज ने इस मैच को यहाँ ला के खड़ा किया हुआ है। कमर गेंद करेंगे, कमर राजपूत, बेहतरीन और बिल्कुल इस मरतबा मिड विकेट की जानब गया हुआ शॉट है, एक रन के ऊपर इसको खराब किया जाएगा। मैं आपको बताता चलूं पोल बी के कल को बचिया मैचेस होंगे, और उनमें भी बिल्कुल नो डाउट बड़े प्लेयर्स मौजूद हैं। बॉलर कमर एक रन बनेगा आसानी से यहाँ पे, थोड़ी सी कम एफर्ट कर रहे हैं, उनको पता है कि वो बिल्कुल शार्प शूटर जो थे वो बिल्कुल पवेलियन में मौजूद हैं, वो जा चुके हैं, जान छूटे से वापस आओ ये वो वाला हिसाब हो चुका है, उनको पता है कि ये मैच 70% उनकी तरफ जगह कर चुका है। वंस अगेन बॉल, मैं आपको बताता चलो पोल बी के मैच ये जो कल के हैं 7 अगस्त, बरोज बुद्ध पहला मैच होगा, क्रिकेट क्लब 5 ओवर 115 रन, क्रिकेट क्लब मुकाबला अल्टर पंजाब 387, हंसला 11 288 मुकाबला 378, क्रिकेट क्लब चौथा मैच नजीर क्रिकेट क्लब 425 मुकाबला जम्मू वॉरियर्स 488। कल के डे के पोल बी के पहले मैच इसको देखा जाएगा, और इनमें से भी बड़ी टीमें निकल के सामने आएंगी, एट द एंड जो भी फाइनल की दौर में पहुंचेगी चार जो क्वालिफाई करेंगे सेमीफाइनल के लिए।
बहुत ही तगड़ी टीम होगी और अच्छी इस फिर से खेलना चाह रहे थे। आपको बड़े शॉट चाहिए मैं चाहते हुए भी खेलना पड़ेंगे, चाहते हुए भी खेलना पड़ेंगे। प्रेशर को थोड़ा सा कम करें, माइंड सेट को रिलैक्स करें और बिल्कुल आप एंटरटेन होकर इसे शॉट को लगाए तो यकीन आपको बड़ा शॉट मिलेगा। छोटा वैसी बॉलिंग के लिए आए, गेंदबाजी के लिए छोटा वैसी नीचे थोड़ा सा फील्डर दूर था लेकिन आपको 1000 पे इंशाल्लाह वाला मिलेंगे। आकाश राइट हैंड बैट्समैन आकाश आ चुके हैं। और बॉलर छोटा वैसी करेंगे गेंद सामना करेंगे आकाश टोबा बिल्कुल आकाश टोबा चुके बल्लेबाजी करने के लिए लेकिन थोड़ा सा फिर से मिस किया गया। आकाश टोबा को पहले भी बताया है कि ना चाहते हुए भी आपको बड़े शॉट खेलना पड़ेंगे, खुशी से खेलें गमी से खेलें, बात सिक्कों से बनेगी बातों से नहीं बनेगी। अगर आपने अगले राउंड के लिए क्वालिफाई करना है तो बिल्कुल बड़े शॉट खेलना पड़ेंगे लेकिन इस वक्त अल्लाह अल्लाह करके बड़ा शॉट निकला है। पहला छक्का आ गया यहाँ पे, पहली बाउंड्री मिली है असद के बल्ले से। शाहिद जी ने क्रिकेट के लिए बिल्कुल अभी भी अनाउंसमेंट जारी है, सारी है बिल्कुल उनके लिए ऑफर है। अगर आप कैच पकड़ते हैं तो 1000 रुपए आपको मिलेगा। शाहिद जी ने क्रिकेट में से अगर क्रॉस मैन में से कोई भी कैच पकड़े वंस अगेन है बड़ा शॉट सेम टू सेम एक और बाउंड्री मिल गई है। दूसरा बड़ा शॉट लगाए तो बिल्कुल 1000 रुपए आपको भी मिलेंगे, थोड़ी सी मेहनत आपकी भी दरकार है। छोटा वैसी अपना आखिरी गेंद करेंगे, 27 रन तक पहुंचे हैं। अच्छा बॉल ओवर कंप्लीट, 3 ओवर 27 रन, 4 खिलाड़ी 1000 रुपए को मिस कर चुके हैं। मेरे ख्याल में इनके पास पहले पैसे मौजूद है, थोड़ी सी आपने कम की लेकिन बढ़िया तो शायद देखने को मिले इनके एंड से। बाबा फयाज की तरफ से अनाउंसमेंट आ चुकी है आकाश टोबा के लिए, दो बड़े शॉट 1000 रुपए आपके। आकाश टोबा के लिए बिल्कुल अभी भी ऑफर मौजूद है, अभी भी ऑफर कंटिन्यू है, आपको इस ऑफर को पकड़ना पड़ेगा। 1000 रुपए आपके मंतजर है, दो बड़े शॉट सिर्फ। उमर पेसर एक बाउंड्री आ चुकी है आकाश के बल्ले से, बॉलर उमर पेसर। नेक्स्ट गेम छक्के को बिल्कुल मिस कर दिया गया, सिर्फ आकाश टोबा को थोड़ी सी मेहनत करनी थी। कंटिन्यू है, आप किसी भी टाइम पे बड़े शॉट लगाएं, 1000 रुपए बाबा जी की तरफ से बिल्कुल अनाउंसमेंट जारी है। बॉलर उमरी
बिल्कुल अभी भी एकास्ते का बिल्कुल खुशी के मूड में है, वो 1000 के मूड में बिल्कुल खुश होना चाह रहे हैं कि चलो ये नाम जो ऐसे मिलता है वो यादगार लम्हात होते हैं। 8 बॉलर पे 82 रन। अंदर हेलो, एक बॉलर पूरा आकाश भाई, हेलो आकाश, अमानुल्लाह पठान, अमानुल्लाह पठान, एक बात 15 स्कोर चाहिए पूरा कर। अल्लाह अल्लाह करके फिर टूटा स्कोर हाफिज भाई, कितना रह गया? 76 रन, 116 करने हैं, ठीक है दो स्कोर रहता है भाई। इकबाल तो 13 मुंडे ने करवाया था भाई, हार बोला इकबाल के दोनों जितने पे मैं आए वाइड छोड़ छोड़ दो इकबाल तो 13 हार बाल ने आज मुंडे ने करा दिया। हाँ अच्छा मुंडा उस टाइम पर कब्बा स्पिनर चंगा भला स्पिनर है, मैंने आउट करा इन्हें, आउट करने चकरा है एक्स्ट्रा। इस ओवर के ऊपर बिल्कुल कोई भी नाम नहीं है, सिर्फ रस्मी कार्रवाई है। मैच अगर मुंडा जिता देता ना तो साढ़े राह खुल जाने से लीग च वापस आ जाते, जो एक बाल तो 15 रह गया ना ओवर 25 रहता है, एक बाल तो 15 रह गया साढ़े स्पॉन्सर ने जाकर 1000 रुपया दिया, बिल्कुल उड़ता हुआ बॉल पहुंच गया। और इसी के साथ दोस्तों मैच जो है वो मुकाबला विन कर चुकी है यहाँ पे। हूँ अज मैच नहीं है और हाफज क्रिकेट क्लब 148 ने ये मुकाबला अपने नाम किया है, हाफज क्रिकेट क्लब 148 विन कर गई है यहाँ पे, 148 ने टॉस विन करा और बिल्कुल बल्लेबाजी करने का फैसला किया है और जल्दी से टीमान वालों से गुजारिश है कि जल्दी से आगे ग्राउंड में यार, जल्दी से आगे यार, जल्दी से आज के डे का बिल्कुल पहला क्वार्टर फाइनल मैच होने जा रहा है। शायद टीम क्रिकेट से गुजारिश है आपने मेरा साथ देना है, ये वे लम्हा